हाँ भाई, क्या कर रहे हो? यार आज भाई की बाइक जो खराब हो गई है मास्टर से जो है ना आप आए हुए हैं भाई। और मिसिंग भी कर रही थी तो इसको सेट कर रहे हैं। तो लाए अच्छा। भाई प्लग ने। बाइक का जो है ना इसका प्लग खराब था। ठीक है, ये प्लग चेंज कर रहे हैं तो इंशाल्लाह प्लग डालने से गाड़ी इनकी सेट हो जाएगी। ये भाई प्लग डाल दिया। तो ये अभी स्टार्ट करके फिर भाई को जो है ना इसका साउंड चेक कराते हैं और जो मसला था उसका हल हो जाएगा इंशाल्लाह। पहले वाले पलक की हालत देख लें, फुल सपाटा रो रहा है। ट्यूनिंग कराएं इंशाल्लाह सेट हो जाएगी। या टूनिंग कराने की है इंशाल्लाह।